इससे पहले वाले रील में मैंने आपको दिखाया था कि हमारे पास एक ट्यूब ही आई थी जिसमें कि टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा बता रहा था, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी और सेंसर भी सारे शॉर्ट दिखा रहे थे। जैसे कि मैंने आपको प्रॉब्लम दिखाया था कि ईसीएम में जो पानी गया हुआ था, ये फ़ोटो मैंने आपको दिखाया था। तो चलिए मैं प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको दिखाता हूँ इस वाले रील पे। ये आप देख सकते हो, इसका पिन जो है 5 वो टूट गए थे, जिसको हमने सोल्डर करके अंदर से निकाला है। उसके बाद इसको नंबरिंग वाइज वायर हमने निकाल लिया है। जैसे कि आप देख सकते हो, इसके जो पिन है वो भी ऊपर टूटा हुआ है। तो इसको हम फिट करते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। ये हमने ईसीएम इसको फिट कर दिया है। अब सारे जो फॉल्ट कोड है वो हमारा हेल्ड कंडीशन पे चला गया है। इसके बाद ये आप देख सकते हो, अभी हमारी चेक इंजन की लाइट नहीं आ रही। मैं आपको गाड़ी को भी स्टार्ट करके दिखाता हूँ। गाड़ी जो है हमारी अभी स्टार्ट हो गई, प्रॉपर ओके हो गई है गाड़ी। तो थैंक यू दोस्तों मेरे इस मिनी ब्लॉग में।